A very good evening and a warm welcome to everyone present here. I'm Shruti, your host for this evening, and I welcome you all to today's dialogue with the resident artist. As a fine artist and as a gallery manager with Pradarsha, I'm looking forward to today's enlightening dialogue and would like to take this opportunity to introduce our honorary guest present here this evening. An artist based in Kolhapur who is widely known for painting scenic beauties through his mesmerizing landscape, revealing his lifetime mastery. Allow me to introduce to you the distinguished resident artist, G.S. Mazgaonkar sir, whose work not only compels one to be one with nature, but also portrays different shades of emotions, beauty, and boundless creativity. Along with being a practicing eminent artist, he has for 35 years been a faculty and then retired as the principal of Kala Mahavidyalaya, Sambalpur. Mazgaonkar sir's art is housed in many art museums and also adorns the walls of prestigious private and corporate art collectives. Awarded by the government of Maharashtra for his art teaching, sir has been graced with several other awards and accolades. Mazgaonkar sir was recently awarded with the Lifetime Achievement Award by the Bombay Art Society for his contribution to the field of art. It's a great honor to have you here this evening, sir, and a very warm welcome to you. In 35 years of his journey as an art teacher, sir has mentored several students who have risen up to be talented and famous artists nationally and internationally. Two of the students and talented artists are present here today. An artist whose paintings and compositions are so captivating that one can hardly take his eyes off it. Widely known for his figurative and portrait work, the brilliantly talented artist Pramod Kurlekar. Kurlekar sir has gained his recognition for work and has been awarded nationally and internationally for his beautiful works of art, which includes awards from reputed Portrait Society of America 4 times in a row, the Bombay Art Society, and many more to come. Kurlekar sir has also been awarded with scholarships such as 2 year residential program in fine art under the guidance of Sri Vasudev Kamat and Lalibhai Bambani Scholarship. A warm welcome to you, Kurlekar sir. Thank you. Currently based in Bombay, an artist whose paintings are sure to take you on a nostalgic journey of childhood, artist Manoj Kumar Sakharia. Portraying the simplicity and range of emotions which connect with the viewer on multiple levels, Sakharia sir began his journey by painting characters from his village. He was awarded by the Camlin Art Foundation and was selected for the prestigious Eurosuper. He has also been awarded Bombay Art Society's Bengay Hussain Scholarship. With representation in art deeply rooted within him, Sakharia sir continues his painting journey, exploring his subject in depth and innovating techniques to render the city. Warm welcome to you, Sakharia sir. Namaste. Thank you so much. I now invite both of you to take this conversation forward from here. नमस्ते सर। नमस्कार। सबसे पहले खुशी इस बात की है कि हम आपके स्टूडेंट थे और हमें ये मौका दिया गया है प्रदर्शन गैलरी की तरफ से आपका इंटरव्यू लेने का, तो ये बहुत बड़ी खुशी की बात है हम दोनों के लिए। तो मनोज सकले जी, आप आई थिंक पहले सवाल से शुरुआत कीजिए। सारी सर के बारे में इंफॉर्मेशन तो सबको मालूम है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि सर ने जो एजुकेशन सिस्टम में जो काम किया है उसके बारे आई में को इतना उनके लिया जो मंच। आर यू हियर मी? हाँ आता है तो आ रहे आ रहे बोल। तो सर ने जो सर के बारे में तो सबको मालूम है, अभी भी इंट्रोडक्शन भी हो गया है, लेकिन मैं सर से कुछ जानना चाहता हूँ। जो एजुकेशन सिस्टम जो उन्होंने कैरी फॉरवर्ड किया, अब तक सिखाया हमको, उसके बारे में कुछ शब्द सर बताए। उनके और भी बहुत सारे स्टूडेंट्स बने आर्ट वर्ल्ड में, और
उनके स्टूडेंट्स के बारे में उनके विचार, और जो एजुकेशन सिस्टम के बारे में जो उनके विचार है, उनके हमारे करिकुलम में जो उन्होंने कैरी फॉरवर्ड की है, उसके बारे में कुछ व्यूवर्स को जानना चाहिए, ऐसे मेरा कहना है। तो सर बात करेंगे, उसके बाद हम उसमें से कुछ जो हमने महसूस किया है उन चीज़ों के ऊपर प्रमोद जी और मैं बात करेंगे। मनोज, क्लियर आवाज येत नाही आहे तुझा मध्ये मध्ये. हाँ जो आता फक्त नेमका प्रश्न विचार, बाकी काय प्रॉब्लेम करा. एक सेकंड सर, आम्हाला ज्यावेळेस शिकवलं तुम्ही, हाँ एक मिनिट हेडफोन काढतो आता आवाज येतोय. येतो. हाँ येतो येतो. आमच्या वेळी ज्या हमारे समय में आपने जो भी हमको सिखाया है उस समय और आपके समय में जो एक गैप आ रहा है, और आपके और भी जितने भी स्टूडेंट्स हुए उनके बारे में कुछ आप बताएं, और एजुकेशन सिस्टम जो आप फॉलो कर रहे थे उसके बारे में कुछ बात करेंगे, तो उसके अनुसार हमारे जो सवाल आएंगे प्रमोद और मेरे, तो उसके ऊपर हम बात सामने आगे करते रहेंगे. ओके मनोज, मैं तो मराठी में बोलूंगा क्योंकि मेरी हिंदी उतनी अच्छी नहीं है जैसी बॉम्बे की हिंदी है, समझ नहीं गया? सर, आप हिंदी में बात करेंगे तो बेटर रहेगा, क्योंकि व्यूअर्स सारे हैं यहाँ पे, सिर्फ वो महाराष्ट्र से तो नहीं बराबर है. हाँ, बीच है. बीच में मैं बोल सकता हूँ लेकिन मेरी इतनी साफ सुथरी नहीं है हिंदी, इस सर वजह प्रयास से मैं कीजिए. मराठी में बोलना चाहता हूँ लेकिन कुछ नहीं. ठीक है, आपने जो सवाल पूछा है कि उस वक्त के स्टूडेंट्स और अभी के स्टूडेंट, उस वक्त क्या होता था कि आपके वो जो वक्त था, उस वक्त स्टूडेंट जो काम करते थे वो बहुत श्रम करते थे. कौन सी कोई भी असाइनमेंट हो, मेरा एक उस वक्त एक अनुभव ऐसा कि फाउंडेशन में जब मैं पढ़ा था उस वक्त तीन चार स्टूडेंट ऐसे थे, तो मैं फाउंडेशन में वो डिजाइन 2D का या ऑब्जेक्ट का कोई असाइनमेंट था, तो मैंने उसको 6 मार्क दे दिए. तो वो पूछे उसको 6 मार्क क्यों मिल गए, मेरे 8 क्यों, 9 9 क्यों नहीं मिल गए, 9 क्यों नहीं मिल रहे थे. तो मैंने वो बताए दे, उसके मेरे को जो डिफेक्ट है वो मेरे को बता दो, मैं कल सुबह फिर से असाइनमेंट करके लाऊंगा. और मैं उसको बताता था कि ये बार इसका ड्राइंग अच्छा नहीं है, उसमें शेडिंग में कुछ कमी है, उसका की करेक्ट नहीं है, ऐसे मैं बताता था उस वक्त को, लोगों को, स्टूडेंट को. तो वो टीचर स्टूडेंट ऐसे थे कि वो रात को मेरे कॉलेज के नजदीक ही रहते थे, वो बीच में एक लाइट था और चार पांच स्टूडेंट ऐसे अराउंड करके बैठते थे, और वो क्या करते थे, वो असाइनमेंट फिर से करने की शुरुआत करते थे. रात को 12 1 बजे तक वो काम करते थे, सुबह मेरे को वो कॉलेज में आने के बाद 11 11 बजे कि वो उन्होंने मेरे को दिखाया, देखो अभी कैसा हो गया और कुछ है क्या. तो मैं इतना इम्प्रेस हो गया था कि उनको कुछ तो सीखने की उनके जो तमन्ना थी ना वो बहुत ही बेसाल थी, और कष्ट करने की वृत्ति है ना वो भी है. वो सभी स्टूडेंट वो गरीब के कुटुंब से आते थे, समझ गया, और उनको कुछ ना कुछ तो सीखने की एक आंतरिक आत्मीय मन तो उसको विश रहती है ना, वो रहती थी. और अभी क्या होता है कि असाइनमेंट दिया तो क्या कर दे, जल्दी ही काम करने को शुरू करता है, ऐसा नहीं होता. मैं उस वक्त ही बताता कि आप एक ऑब्जेक्ट दे, आपको दे दिया है और नेचर दे दिया, वो टमाटो है, समझ गया क्या? वो टमाटो को पहले असाइनमेंट दे दिया कि और सामने रखकर डायरेक्ट काम करना शुरू करा, ऐसा नहीं होना चाहिए. वो पहले हाथ में ले लो, उसको थोड़ा दबाओ, उसका फीलिंग क्या होता है, वो दबता है थोड़ा सा, उसका जो स्किन रहता है वो ऊपर का वो थोड़ा सा नाजुक रहता है, अगर जोर से दबाओगे तो फूट जाएगा. ये जो सभी फीलिंग है वो लहान वो छोटे बच्चे रहते हैं ना, वो आप ये स्टूडेंट है तो खाली आंख से देखते थे, मैंने उनको बताया कि खाली आंख से नहीं देखने का, मन से देखने का. वो बच्चा रहता है ना, छोटा बच्चा रहता है, उसके सामने एक आधा खिलौना फेंक दो तो वो क्या करता है, वो खिलौना हाथ में लेता है, उसको दबाता है, उसको चबाता है, उसको फेंक देता है,
क्योंकि वो समझना चाहता है कि उसका साउंड कैसा है, उसकी वो जो बॉडी है वो कैसी है, उसकी टेस्ट कैसी है, ये सभी वो जानना चाहता है। तो ये होना चाहिए, वो टमेटो खाली टमेटो नहीं है, उसमें लाइफ है, वो भी उसमें होना चाहिए। इसके ऐसे आप देखेंगे, आपको पंचेंद्रियों से देखना चाहिए वो ऑब्जेक्ट को या नेचर को या निसर्ग को, कौन से भी, तो आपको समझ में आएगा, नहीं तो नहीं समझ में आएगा। अभी ऐसा नहीं होता, अभी मैंने एक स्कूल में देखा, वो ऑब्जेक्ट का या नेचर का फोटोग्राफ निकालते मोबाइल से और मोबाइल की कॉपी करते हैं। तो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट की कॉपी करना सामने वाले को, और ये कोई बीच में एक मीडियम आता रहता है ना, वो कैसा उसको फील करेगा? आपको आप भी जब मॉडल उसमें बैठा थे तो क्या वो सामने का जो मॉडल था वो आप दूर दूर लगे जल्द ही काम करना नहीं शुरू करता था? पहले वो देखता था कैसा है, उसमें क्या अरेंजमेंट क्या है, उसका कलर स्कीम क्या है, उसकी स्पेस डिवीजन कैसे अच्छी रहेगी, ये सभी देखना चाहिए, बाद में स्टार्ट कर देते काम करने को। अभी ऐसा नहीं होता, ये डिफरेंट है अभी स्टूडेंट में और जो टीचर्स है उसमें भी वो दिक्कत है। बहुत अच्छा सर, आपने आपकी बातों से ही पता चलता है कि आप एक शिक्षक के तौर पे कितने मजे हुए शिक्षक है, जो बहुत अलग अलग आयामों से चीजों को समझाना चाहते हैं। और हमने तो खुद महसूस किया है वो उस वक्त जब हम आपके आपके पास सीखते थे। मैं सर जानना चाहूंगा, आप खुद प्रमुखता दो दो भूमिकाओं में काम कर रहे थे, मतलब शिक्षक करके काम कर रहे थे, शायद अभी भी कर रहे होंगे मगर नॉट इन इंस्टीट्यूट, और एक व्यावसायिक कलाकार के रूप में भी आप काम कर रहे हैं। तो कभी आप भी, जब आप भी ब्राइट स्टूडेंट थे हमने सुना था, तो जब आप स्टूडेंट थे तो स्टूडेंट से आप एक टीचर की भूमिका में आ गए, और उसके साथ ही आप एक व्यावसायिक कलाकार की भूमिका में भी थे और है। तो इन तीन भूमिकाओं के अनुभव के आधार से आप क्या समझाना चाहोगे कि जो जो एक एक स्टेप होती है लाइफ की, एक स्टूडेंट होने का होना, स्टूडेंट्स के लिए एक मार्गदर्शक होना, और इस आर्ट फील्ड की सेवा करते हुए प्रोफेशनल तरीके से अपने आप को इस्टेब्लिश करना, तो ये तीन भूमिकाओं में आप थोड़ा सा ब्रीफ में हमें बताइए। तो एक तरह से आपकी शॉर्ट में बायोग्राफी जैसा ही हो जाएगा। समझ गए, मैं आप जैसा ही स्टूडेंट था उस वक्त, मैं अभी स्टार्ट में उस चाइल्ड आर्ट का पेंटिंग कर रहे थे ना बच्चों का, ऐसा ही करता था। जब मैं डिप्लोमा के लिए गया उस वक्त मैं काम करता था वो खाली परीक्षा पास होने के लिए और मार्क्स मिलाने के लिए, दो तरीके काम करता था। बाद में क्या, वो डिप्लोमा पास होने के बाद मैं खुद के लिए काम करना शुरू कर दिया। उस वक्त बीच में कुछ ऐसा ही कमीशन वर्क आता था, लेकिन कमीशन वर्क में मुझे इतना इंटरेस्ट नहीं था। आप तो मास्टर्स है कमीशन वर्क में, मनोज चक्रे और तू, दोनों ही, क्यों आपने दोनों संभाला है, लेकिन मेरे को ये नहीं समझ में आया कि कैसा व्यवहार करना चाहिए, कमीशन वर्क कैसा होना चाहिए, ये मेरे को नहीं पचनी नहीं पड़ा हो। तो आप दोनों को मैं इसके वास्ते शुभेच्छा देना चाहता हूँ और धन्यवाद देना चाहता हूँ, और आपको तालियां भी देना चाहता हूँ कि आपने दोनों तरह के काम किए है। कमीशन वर्क तो बहुत ही अच्छा कर रहे हैं मनोज और तू, दोनों ही, लेकिन उसमें खाली कमीशन वर्क नहीं है, उसमें कलात्मक दर्जा है, ये मेरे को बहुत पसंद आ गया। वो होना चाहिए, खाली कमीशन वर्क कोई कर देता है, लेकिन आपने जो जताया है ना कि खाली कमीशन वर्क नहीं है, वो वर्क उसमें जो एक आर्ट का आर्ट के जो वैल्यू रहती है वो रहती है उसमें। इसके लिए मुझे ये मनोज की और तुम्हारी दोनों पेंटिंग अच्छी क्यों लगती है कि आर्ट में वो खाली पेंटिंग नहीं है, वो उसमें स्पॉन्टेनिटी है, उसमें सिंप्लीफिकेशन है, कलर स्कीम है, ऑर्गेनाइजेशन है, खाली पोर्ट्रेट नहीं रहता आपका, वो कंपोजिशन रहता है, वो डिजाइन बेस रहता है उसमें, ये जो है ना ये सभी लोगों को नहीं जमता, ये होना चाहिए। समझ गया आप हमें दोनों को क्रेडिट दे रहे हैं, मगर हम दोनों के पीछे आप खड़े थे,
हाँ राम, उसी हमारे जो रूट्स है, हमारी जो जड़े है, वो उसी जगह से आई है, शायद उसी के परिणाम होंगे ये। अरे सर अरे क्या हमारे बोलते हैं, फंडामेंटल्स जो है वो इतने आपने पक्के करवा लिए थे कि वो जो फंडामेंटल्स है, जो रूट है, उससे हम हिल नहीं पाते। जितना भी प्रयास कोई करेगा तो भी हम नहीं हिल पाएंगे। तो जो बेसिक जो ये जो है फंडामेंटल ना, है, जो हाँ स्टार्टिंग क्या जो होता है, बेसिक जो है, वो बहुत अच्छा, हमारा हाँ फाउंडेशन अच्छा रहा। हमारा जो भी एजुकेशन में जो स्केचिंग आपने करवाए, जो भी स्टडी हमसे करवाया स्टैच्यू से, एनाटॉमी से, उनके कारण हम जो हमारा बेसिक जो है, मेरा हमारा फाउंडेशन जो है बहुत मजबूत रहा। उसके कारण वो सारी चीजें आप ही लोगों के कारण वो सब झलकती है हमारे वर्क में से। मैं और सर आपको तुम्हारी एक सोच, सवाल आपके विद्यार्थी दशा से मैं पूछना चाहूंगा। जब आप विद्यार्थी थे तब के बारे में कुछ बताइए हाँ जो हमने आज तक नहीं सुना है। आपका जो विद्यार्थी मैं जब दशा, कॉलेज में जो था, एक ट्रैवल है हाँ उसका, समझ उसके गया, बारे में। ओ मैं जब कॉलेज में था उस वक्त, अभी जो कॉलेजेस है उस वक्त तक कॉलेज का नाम महाविद्यालय ऐसा नहीं था, इंस्टीट्यूट, आर्ट इंस्टीट्यूट ऐसा नाम था उस वक्त। और इतने स्टूडेंट नहीं थे, अभी जो 15-15 20-20 स्टूडेंट रहते ना, मैं डिप्लोमा खाली 3 स्टूडेंट थे, हम मेरे साथ और 2 और मैं 1। और उस वक्त टीचर में जो हम पढ़ाते थे, हम कॉलेज में ज्यादा नहीं आत्मसात किया वो ड्राइंग का ज्ञान या वगैरह। बाजू के आजू बाजू के जो आर्टिस्ट थे, उन रविंद्र मिस्त्री, जी आर वर्णगेकर, टीके वर्णगेकर, डीवी वर्णगेकर, ये सभी आर्टिस्ट थे ना, वो मेरे नजदीक रहते थे। ये आपके आदर्श उनके पास रहे। जाता, वो मेरे यही आयो आदर्श है। वो जो करते थे, मेरे को ऐसा लगता था कि ऐसा काम करना मेरे को आना चाहिए। इस वक्त मैं उनके साथ रहता था, और वो भी मेरे को इतने प्यार से बुलाते थे, क्योंकि उनको मालूम था कि ये बच्चा कुछ करने वाला है, और मेरे को भी अच्छा लगता था। मैं, मेरी जो तबीयत थी उस वक्त की, अभी भी वैसी है, ऐसा दुबला था मैं, इसलिए दुबला था। तो वो जो गुरुजी था ना, वड़ंगेकर गुरुजी, वो टीचर को बोलते थे, ये इसमें कुछ दम है, ये कुछ करने वाला है। और उस वक्त वो अग्नि मन से पढ़ाते थे मेरे को ना, वो जो पढ़ाते वो उस वक्त, तो उनको लगता था कि ये इसमें कुछ है, उसमें कुछ चार्म है, और इसको थोड़ा डिफाइंड करेंगे तो अच्छा काम करेगा वो। हम ही उस वक्त क्या करते थे, जब मैं स्टूडेंट था, ये अरविंद मिस्त्री के स्टूडियो में एक शनिवार को, सैटरडे को, कोल्हापुर के जो बहुत और स्टूडेंट्स थे, कोई आर्टिस्ट थे, मैं और मेरा फ्रेंड देशमुख, उस वक्त ऐसा था, समझते थे कि ऐसा करना चाहता था कि हर शनिवार को 2 नए काम उनके स्टूडियो में लेके जाने का। वो सभी ऐसे रखते थे, और रविंद्र मिस्त्री उनकी क्रिटिसाइज करते थे, उसमें क्या अच्छा है, क्या अच्छा नहीं है, ये बताते थे। खाली क्या होता है कि खाली अच्छा अच्छा मानने से नहीं काम चलेगा, उसके जो डिफेक्ट है वो भी स्टूडेंट को बताना चाहिए, और वो टीचर को आना चाहिए, उनको मालूम चाहिए ना इसमें क्या है उसके। और सब लोगों को एक साथ नहीं बताते थे, हर स्टूडेंट को, हर उनके साथ जो आते थे लोग, उनको अलग अलग बताते थे। और जो ऐसे कोई आर्टिस्ट थे कि जो उनका कोई डिग्री या डिप्लोमा नहीं था, वो फ्रीलांस थे, हॉबी पेंटर्स थे, उनको सब अलग से दिखा दे समझाते थे। वो कहते थे कि इनको टेक्निकली एबिलिटी मत बताओ, उनकी जो स्पॉन्टेनिटी है ना वो देखो। ये जो है ना, सिखाने का जो तरीका है ना, वो बहुत ही काबिले था उस वक्त का। और उसमें टीचर काम करने भी दिखा, वो काम करके दिखाते थे, ये ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए, ये वर्क पे काम नहीं करते थे, लेकिन बाजू में। और लाइब्रेरी में जाते थे, उसको कुछ पुस्तक निकालते थे, बुक्स वगैरह, और वो दिखाते, ये देखो ये आपने ये किया, इसमें ये है, ये अच्छा क्यों है। एक उस वक्त मेरे कॉलेज के लाइब्रेरी में वो अमेरिकन मैगजीन आते थे, उसका नाम था प्राइज विनिंग पेंटिंग्स, वो मैं हर बार देखता था। उसमें एक अच्छी बात है कि आर्टिस्ट ने ये ऐसा पेंटिंग क्यों किया, उसका स्टेटमेंट उसमें नीचे नीचे रखता था, एक पेंटिंग प्राइज विनिंग,
आर्टिस्ट का स्टेटमेंट और वो जजिंग कमिटी थी ना उनका से मैंने उसको प्राइज क्यों दिया, ये होना मांगता है। खाली प्राइज दिया काम हो गया ऐसा नहीं होना चाहिए। वो दोनों का स्टेटमेंट साथ में आएगा तो समझ में आएगा वो रसिक रहता है उनको कि उनको प्राइज क्यों दिया और आर्टिस्ट को क्या कहना है। ये बहुत ही अच्छा इंटरेस्टिंग सर। हाँ, आपके स्टूडेंट्स जो टीचर थे उनके बारे में कुछ बताइए कॉलेज के। मैं ज्यादातर बोल मैं रविंद्र मिस्त्री को फॉलोअर था और वडंगेकर है ना वो वाटर कलर में बहुत अच्छे काम करते थे। उनकी जो ट्रांसपेरेंसी थी ना वो मैंने किसी के पास भी नहीं देखी। बहुत धीरे काम करते थे लेकिन वो ब्रिटिश स्कूल का जो इम्पैक्ट था वाटर कलर का वो उनको उनके पास था और इतने धीरे धीरे स्लो काम करते थे कि अपने को पेशेंट है उनको पेशेंट था क्या लेकिन देखने वाले को पेशेंट नहीं रहता था। बहुत ही कम लेकिन जो करते थे ना उसको लाजवाब था वो हम भूल नहीं सकते। सर मैंने देखे वड़नगे सर के डेमोन्स्ट्रेशंस बहुत ही चाव से देखते थे, कभी हिले नहीं हम पीछे से कभी, तो बहुत बहुत एंटरटेनिंग नहीं तो एजुकेशनल डेमोन्स्ट्रेशंस उनके रहते थे। साथ साथ वो बात करते रहते थे कैसे कर रहे हैं। आजकल बात करना मुश्किल जाता है बहुत सारे आर्टिस्ट को काम करते करते, लेकिन वड़नगेकर सर बहुत अच्छी तरीके से समझाते थे जब वो डेमोन्स्ट्रेशंस करते थे। उस वक्त का एक इंसिडेंट बताता हूँ मनोज, उस वक्त और एक इंसिडेंट है मैं बताता हूँ। दोनों वाटर कलर आर्टिस्ट थे। मालवण में आर्ट्स टीचर्स का एक सेमिनार था, उस वक्त वड़नगेकर भी उनको साथ आए थे उस वक्त डेमोन्स्ट्रेशन के लिए और एम आर आचरेकर दोनों ही मास्टर है मालूम है तेरे को। वाटर कलर सुबह एम आर आचरेकर ने डेमोन्स्ट्रेशन किया आधा पौन घंटे में पूरा हो गया। वो फास्ट करते थे लेकिन बहुत अच्छा काम करते थे उसको के लिए। और बाद में दोपहर को वड़नगेकर का डेमोन्स्ट्रेशन था जी वड़नगेकर का घंटा। तो आचरेकर बोले मैं थोड़ा घूम के आता हूँ तो फिर स्टार्ट कर दो। वो स्टार्ट किया खूब देर से वो आचरेकर वहां आए और उन्होंने डेमोन्स्ट्रेशन देखा वड़नगेकर का और उनके से गले से लगाया और उनका शब्द ऐसा है गणपत राव मैं भूल गया मैं बाहर नहीं जाना चाहता था लेकिन नहीं जाना नहीं चाहिए था। मैं बहुत गलती कर दी और उसके आंखों में पानी आ गया था। दो मास्टर्स थे और उनके आंखों में पानी मैं क्या देखो ना मुझे कितना। और ये और एक अच्छा उसमें सबक है ये दोनों आर्टिस्ट एक में को अपने को क्यों आपके साथी को कैसा प्रेम से देखते हैं। अच्छा है तो अच्छा है बुरा है तो बुरा है रिस्पेक्ट देते थे और जो अच्छा है ना उसको मानते थे। जैसे आप हमारे गुरु थे हमारे कॉलेज की एक परंपरा थी जैसे आप टीचर के रूप में हमारे मार्गदर्शक हुआ करते थे वैसे ही हमारे सीनियर्स थे। जैसे कि अभी वैसे देखा जाए तो स्क्रीन पे मुझे दो गुरु दिख रहे हैं मनोज हमारे लिए बहुत प्रेरणा का स्रोत था। तो आप वो तरीके से अभी आप वड़ंगे सर की बात कर रहे थे आचरेकर सर और उन दोनों के आपकी जिंदगी थी अप्रिशिएट करने की है तो मुझे वो याद आया। तो मुझे ये मौके पे मुझे कहना पड़ेगा कि मनोज तकले जो हम डिप्लोमा में थे जब हम एडमिशन लिए थे फाउंडेशन में तो बहुत बड़ी चीज थी कि उनको देख के और आप लोगों के साथ मतलब टीचर्स के साथ साथ ये सीनियर जूनियर की जो परंपरा थी वो भी काफी हेल्पफुल थी। मैं अभी आपको सुन रहा था तो एक बात पता चल रही है मतलब सिखाने का ऑब्जर्वेशन करने का ये बहुत सेंसिटिवली आप आपका जो तरीका है या नजरिया है उसमें वो सेंसिटिविटी दिखती है। मैं एक सवाल मेरे मन में आ रहा है कि हर आर्टिस्ट को काम करते रहने के लिए कुछ ना कुछ प्रेरणा होने की जरूरत होती है। जैसे कि कुछ अगर एक आर्टिस्ट बाय नेचर बहुत एम्बिशियस है तो शायद उसे अचीवमेंट्स का एक जो चस्का होता है आगे बढ़ने का कहा ये करने का तो वो एक उसके पीछे फोर्स की तरह काम करता है। कुछ लोग होते हैं उन्हें पैसा कमाने का नशा होता है तो वो एक हो सकता है। तो ऐसे अलग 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 अपने अपने तरीके हैं जो आपको रोज इज़ल के सामने खड़े होने के लिए मजबूर करते हैं। तो मैंने दो बाहरी चीजें बताई वैसे भी आंतरिक चीजें भी हो सकती है कि आपके कला के प्रति जो आपका प्रेम है वो हो सकता है
तो मैं जानना चाहूंगा कि आपको अभी आप आपकी उम्र शायद 75 के ऊपर करीब, 67 हाँ सॉरी 60 76 सेवेंटी 76 सिक्स हाँ मैं काफी क्लोज था मतलब। तो मैं ये जानना चाहूंगा कि यहाँ तक अभी भी आप काम करते हैं तो आपको स्टूडेंट रहते हुए, फिर आप प्रोफेसर थे तब, और आप अभी फ्रीलांस आर्टिस्ट पूरी तरीके से मतलब आप आर्टिस्ट के तौर पे अभी काम कर रहे हो, तो ये तीन जगहों पे आपकी प्रेरणाएं क्या थी, मतलब एज अ स्टूडेंट क्या थी, फिर आप जब टीचर थे तो टीचिंग करते हुए भी आप पेंटिंग करते थे, उस वक्त भी आपको पुरस्कार मिलते थे, आपके एग्जीबिशंस होते थे, और आज भी आप काम कर रहे हो, तो ये तीन जो स्टेजेस है उसमें शायद आपकी प्रेरणाएं अलग अलग होती होगी, तो हम जानना चाहेंगे कौन कौन सी प्रेरणाओं के ऊपर आप यहाँ तक आगे बढ़े हैं। एक तो है कि मेरे गुरुवर्य, उनकी प्रेरणा, नहीं तो आर्ट गैलरीज, आर्ट एग्जीबिशंस, बुक्स, बहुत मेरी लाइब्रेरी, मैं बताता हूँ, मेरी लाइब्रेरी बहुत बड़ी है। मैं बुक से बहुत प्यार करता था। जब मैं काम करता था उस वक्त मुझे कुछ अड़चन आती थी तो मैं बुक्स देखता था। वो मेरी जो आर्टिस्ट के पेंटिंग की बुक रहते हैं और उनके जो विचार है ना वो बुक के बीच में से, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। रविंद्र मिश्री, और एक इंसिडेंट मैं बताता हूँ कि उस वक्त का मेरा ग्रुप शो चल रहा था, मैं, देशमुख और गवली, तीनों का। उस वक्त एन एस बेंद्रे नाम के एक बहुत इमिनेंट पेंटर्स है, आपको मालूम होगा कि वो आए थे उस वक्त एग्जीबिशन देखने के लिए, नहीं आए थे, कुछ और काम था उनका, तो वो गैलरी में आए थे। हमने उनको पहचाना, वो हमने उनको बताया कि कुछ हमारे पेंटिंग के बारे में बताओ। तो 5-10 मिनट में वापस आए और पेंटिंग, मैं फर्स्ट शो या सेकंड शो होगा हमारा ग्रुप शो का, तो उन्होंने बताया कि बच्चों लोग आप सामने जो दिखता है ना वो पेंट करते, ऐसा मत करो, वो आत्मसात करो, उसमें संसार करो और बाद में बाद उसको बाहर निकालो। ये जो है ना, ये महत्वपूर्ण, बहुत महत्वपूर्ण बात थी, वो हमारा टर्निंग पॉइंट है। एन एस बेंद्रे ये जो बताते थे ना, वो लाइफ का टर्निंग पॉइंट है। उस वक्त के बाद में हमने जो पेंटिंग की वो हम समझ गया कि, और उन्होंने बताया था कि नेचर में जाते वक्त आप सबों का अनुभव कर दो, लेकिन उस वक्त पेंटिंग करना है ये मन में नहीं रखना, क्योंकि क्या होते, अपनी जो बॉर्डर रहती है ना वो सीमित रहती है, उसका पेंटिंग करने का है तो आप नेचर एंजॉय नहीं कर सकते, ऐसा होना नहीं चाहिए। पहले एंजॉय करो, नेचर अनुभव, और बाद में जब चाहे, अगर आपको मन में चाहे तो पेंटिंग करो, नहीं तो करने की कोई जरूरत नहीं है, समझ गया। और वो जो नेचर का जो एटमोसफेयर और सभी है ना, वो थोड़ा सा अनुभव लेना चाहिए। अब बारिश का पेंटिंग करना है तो भीगना चाहिए ना, नहीं तो कैसा आएगा आपको, समझ में ना आएगा, समझ गया। धूप में नहीं जाओगे तो उसकी जो इंटेंसिटी है तो समझ में नहीं आएगी। और मैं पेंटिंग करते वक्त मैं यही जाता था, कहता था कि इसमें जो समोर वो दृश्य है नेचर का, वो उसमें क्या अच्छा है। कुछ कुछ पेंट में वो नेचर में कलरफुल कलर अच्छे रहते थे, कुछ पेंटिंग में उनकी लीनियर ड्राइंग्स है ना, जो लाइन लाइन ड्राइंग लाइन है वो अच्छी रहती थी। उसके कुछ में छाया प्रकाश यानी कि वो शेड लाइट्स को जो एक खेल था वो अच्छा रहता था, वो पकड़ता था मैं कि ये इसमें ये अच्छा है वो करने का है। खाली क्या करते हैं, आप आउटडोर में जाते हैं ना तो खाली सामने दिखते हैं वो पेंटिंग करते हैं, और आउटडोर में एक होता है कि उसके एटमोसफेयर के स्टडी होता है, लेकिन क्या होता है इसमें डिजाइन का सेंस कम हो जाता है, क्योंकि जो सामने दिखता है वो सब हम निकालते हैं, समझ गया। उसका कंपोजिशन का सेंस रहता है ना वो स्टूडियो में रहता है। पहले क्या करो, पहले तो वो सामने जाओ पेंटिंग करो आउटडोर में, घर पे आओ स्टूडियो में आओ और उसके चेंजेस आपके मन में जो था ना वो उसमें पेंटिंग कर दो, वो नया हो जाएगा, नहीं तो सबके पेंटिंग एक जैसे हो जाएगी, ऐसा होना नहीं चाहिए। ये स्टूडेंट रहते हुए आपकी प्रेरणा के बारे में आपने बात बताया थोड़ा बहुत, तो एज अ प्रोफेशनल आर्टिस्ट जब आप आगे बढ़ते रहे और आप
सक्सेसफुल टीचर थे, अब एक जॉब लग जाती है तो आदमी को पेंट करने के लिए मोटिवेशन, बहुत बार हम देखते हैं कि हम भी देखे कितने सारे हमारे दोस्त हैं जो कहते हैं कि हम टीचर बनने के बाद भी पेंटिंग करेंगे, मगर जब एक एक जिम्मेदारी बढ़ जाती है और एक सर्टन सैलरी आपको आने लगती है, कुछ एक तरह का सेटिस्फेक्शन होता है बिकॉज आप जॉब कर रहे होते हैं, तो उसके बाद भी पेंटिंग करते रहना और एग्जीबिशन करते रहना, ये आपने किया है, तो मैं ये जानना चाहूंगा कि उस वक्त कौन सी प्रेरणाएं जो आपको इन दो दो भूमिकाओं में बने रहने के लिए प्रेरित करती, एज अ टीचर एंड एज अ आर्टिस्ट। मैं पहला टीचर, बाद में आर्टिस्ट हूँ, और ऐसे मेरे को बहुत लोग कहते हैं कि आर्टिस्ट और टीचर दोनों एक संग होना उतना आसान नहीं है। मेरे को सभी लोग बोलते हैं कि आप टीचर भी अच्छे और पेंटिंग भी अच्छे करते हैं, समझ गया। तो ये इसमें क्या हो, मेरा जो मन है वो पेंटिंग की समय जी नहीं सकता। मैंने परमेश्वर से एक प्रार्थना की है, अभी जब तक मेरा हाथ चलता है तो तब तक मुझे जिंदा रखने का, बाद में नहीं रखने का तो भी चलेगा, यही मेरी ख्वाहिश है, आखिरी ख्वाहिश है परमेश्वर से। और ये जो है ना, कुछ मैं रह नहीं सकता, मेरे को मेरे अंदर जो कलाकार है या टीचर है, मैं अभी भी कोई भी स्टूडेंट आता है तो मैं वो उसके प्रेम से उसे सब कुछ बता देता है, जो जो उनको चाहिए वो मैं बता देता हूँ। और महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने इसलिए मुझे मेरे को अवार्ड दिया है कि बेस्ट टीचर का, मेरे ऐसे अवार्ड है, मेरे बेस्ट आर्टिस्ट के नाम पे भी है और आर्टिस्ट आर्ट टीचर के नाम भी है। महाराष्ट्र गवर्नमेंट का जो अवार्ड है 2004 का, वो बेस्ट टीचर का नाम भी है, मेरे को मिल गया है। मेरे को ऐसा अच्छा लगता है कि मैं एक अच्छा आर्टिस्ट हूँ और अच्छा स्टूडेंट टीचर हूँ, ये कम लोगों को ये मिलती है इसी, और मेरे आप जैसे लोग स्टूडेंट है, समझ गए क्या आप? सर, जब बड़े हो जाते हैं इस पॉइंट पे तो क्या होता है आपको? हाँ बोलो। मैं इस पॉइंट पे आपको टोकना थोड़ा चाहूंगा, माफी मांगते हुए, क्योंकि ये मुद्दा मेरे दिमाग से फिसल ना जाए, इसलिए आपने जो बात कही ना कि मुझे तब तक जिंदा रखो, भगवान से आपने प्रार्थना की जब तक मेरा हाथ चल रहा, तो स्टूडेंट्स अभी काफी सुन रहे होंगे, शायद ये लाइव जाएगा तभी भी सुनेंगे, तो मैं इस सेंटेंस को थोड़ा डिकोड करना चाहूंगा, थोड़ा और एनालिसिस करना चाहूंगा कि जैसे हमने बातें की प्रेरणा स्रोत, मैंने जानबूझ के थोड़े एक्सटर्नल प्रेरणाओं के बारे में, सिचुएशंस के बारे में बात की थी, पैसा अवार्ड और जो भी हमारे एम्बिशंस है, तो जो आपने जो कहा कि सर ने जो कहा वो बात समझने जैसी है कि उन्होंने कहा कि ये विश मांगी कि तब तक मुझे जिंदा रखो जब तक मेरे हाथ चल रहे हैं, इसका सिंपल सा मतलब ये है कि सर ये बात कर रहे हैं कि उनकी आर्ट उनके लिए ऑक्सीजन का काम करते हैं। तो ये जो बेसिक जीने की है, ऑक्सीजन जैसे हमारी जीने की एक ये होती है ऊर्जा का स्रोत होता है, ऑक्सीजन के तरह इतना इम्पोर्टेंट सोर्स ऑफ जो एनर्जी है जो हमें जिंदा रखती है, तो इस तरह से अगर सर ने जैसा कहा, अगर हर स्टूडेंट जो अभी सुन रहे हैं तो ये इससे आप ये प्रेरणा ले सकते हैं कि जैसे सर ने कहा कि आप में काम करना यही अपने आप में प्रेरणा है, उससे क्या मिलेगा ये बाकी चीजें ये बहुत दुर्लभ है इसके सामने, तो ये बहुत बड़ी बात है जो शायद मुझे आपको टोका कि इसे थोड़ा सा ब्रैकेट करके बताना जरूरी था, अंडरलाइन करके बताना था। प्लीज कंटिन्यू। ओके ओके ओके, अभी कहाँ तक आया था मेरे को ध्यान नहीं, मैं बिसर गया। मैं भी एक्चुअली वो चीज तो बताने के चक्कर में भूल गया। मनोज को मालूम होगा, मनोज को मालूम होगा। सर आप जो बात कर रहे थे, आपने जो एक्चुअली ये सवाल भी था मेरा कि आपके प्रेरणा स्रोत जो है ना, आप जब बिगिनिंग में थे, शुरुआत कर रहे थे जब एज अ आर्टिस्ट, तो आपके प्रेरणा स्रोत कौन थे, मतलब एज अ आर्टिस्ट बनने के लिए और एज अ टीचर बनने के लिए, ये अगर आप बताएंगे तो यही जो प्रमोद का जो सवाल है वो क्लियर हो जाएगा।
और उसको कंटिन्यू में एक सवाल था सर कि आपके पेंटिंग में जो इंडियननेस है उसके लिए कौन प्रेरणा स्रोत है या फिर कौन सा विचार उसके पीछे? मैं जब पेंटिंग करता था उस वक्त जो टीचर थे और मुंबई में जो चल रहा था उस वक्त का टाइम का, वो ज्यादा से ज्यादा मॉडर्न आर्ट में, उसको अपन नव कला कहते हैं, उसमें काम करते थे लोग। लेकिन उससे पहले मैंने ये जो उस वक्त के सभी आर्टिस्ट थे एज ए मॉडर्न पेंटर, उनकी पहली पेंटिंग मैंने बहुत बार देखी। वो इंडियन डेकोरेटिव से, मिनिचर से ऊपर आ गए हैं। ऐसा नहीं है कि डायरेक्ट वो एक्सट्रैक्ट करने वाले हैं। मैं वही अभी क्या होता है, बात करना चाहता हूँ इंडियननेस। अभी क्या होता है, एलिमेंट्री में पेंटिंग में स्टूडेंट आता है, उसको बोलते हैं क्रिएटिव करो। पहले उसको बेसिक तो समझने दो ना, समझ गया, पहले रियलिज्म में काम करने दो उसको, बाद में वो समझ जाएगा। अगर आपको चलना भी नहीं आता और बोलता है अब दौड़ जाओ, ऐसा कैसा होगा? ऐसा नहीं होता ना, पहले तो चलना चाहिए ना उसको, तो हाथ, पहले तो हाथ पकड़ के चलाना पड़ता है उसको, बच्चे को, बाद में वो दौड़ेगा। वो क्या, ऐसा नहीं होना चाहिए उस स्टूडेंट को कुछ। अभी क्या होता है, ऐसा होने से स्टूडेंट जब डिप्लोमा पास होता है तो उसको दर रियलिस्टिक भी नहीं आता और क्रिएटिव भी नहीं आता, दोनों में ये जमल हो जाता है। वो टीचर का भी दोष है, मैं सभी बताता हूँ। मैं एक बार पर्चिकर साहब से भी मिल गया था उस वक्त, तो वो एक गांव में, वो गुलबर्ग में गए थे, वो उनको यहाँ बुला, वहां बुलाया था उन्होंने पर्चिकर को, और वो और क्या नाम उनका, वो फाउंडेशन का कोर्स जिन्हें शुरू किया, अंबेडकर, वो दोनों वहां गए थे। उन्होंने, वो प्रिंसिपल ने बोल दिया कि ये अभ्यासक्रम है, और मेरा जो अभ्यासक्रम वो टीचर है ना, वो मेरा सेटिस्फेक्शन नहीं होता ये स्टूडेंट का जो वर्क है उसमें, तो क्या करना चाहिए? तो उन्होंने सब वर्क देखी और स्टूडेंट के भी देखी और वहां जो पढ़ाते थे टीचर ना उनकी भी देखी। उन्होंने बता दिया स्टूडेंट ठीक है, टीचर को बदलो, समझ गया। वो प्रिंसिपल को उन्हें डायरेक्ट बता दिया, पल्सिकर वगैरह ऐसा तो स्टेट फॉरवर्ड थे, अंबेडकर भी स्टेट फॉरवर्ड थे, टीचर को नहीं आता, समझ गया क्या स्टूडेंट क्या करेगा? अभी मैंने मैं वही करता हूँ, अभी क्या करने का। अभी भी मेरा भी अभी 76 हो गया, कोई मेरे पास आ गया तो मैं उनको बताता हूँ, लेकिन मन मेरे को अभी चाहता कि मैं टीचर होना। अगर मैंने, परमेश्वर ने मेरे को जन्म दिया दूसरा, तो मैं परमेश्वर को यह बताऊं कि मेरे टीचर बनाओ मेरे को, कि उसमें जो आनंद है ना, मेरा बैंक बैलेंस कमी है, लेकिन आप जैसे जो स्टूडेंट है ना, वो मेरा बहुत बड़ा बैंक बैलेंस है, वो कोई छीन नहीं ले सकता, समझ गया। पैसा दागिना वगैरह कुछ छीन ले सकते हैं, लेकिन आप जैसे जो स्टूडेंट है जो कला विश्व में जब पढ़ के बाहर गए, वो मेरे बहुत बड़े बैंक बैलेंस बैठे ना उसको, वो मेरा बैंक बैलेंस है। सर, आपको प्रभावित करने वाले टीचर, एज ए टीचर आपको किस शिक्षक ने प्रभावित किया? रविंद्र मिश्री, रविंद्र मिश्री और सांगली के तेलवे सर प्रिंसिपल थे उस वक्त के। हाँ सर, वही मैं जानना चाहता हूँ। मिश्री सर के बारे में बहुत मालूम है, लेकिन टेड़े सर के बारे में बहुत लोगों को कम मालूम है। वो बहुत अच्छे टीचर थे और उनका जो हिस्ट्री का स्टडी थी ना, वो बहुत अच्छा था। वो मैं, मेरे को अच्छा लगता है आपको कहने के लिए, जब भी उनके मन में कोई विचार आता था पेंटिंग के बारे में, कुछ पढ़ते थे उसको, मेरे को खाली मेरे को बुलाते लेके थे और मेरे को समझाते थे। उनको मालूम था कि इसमें कुछ है, उसको जो मैं बताऊं वो समझ जाएगा। मैं बताता हूँ, मेरे लाइब्रेरी में उस वक्त जब मैं कॉलेज में पढ़ा था, उस वक्त मैंने कॉलेज का सभी बुक्स है ना, वो मैंने रेफर किया था, देखा था,
किस बुक में क्या है वो मेरे को मालूम रहता था। मैंने जो लाइब्रेरी हैंडल की है, मैंने देखी है, मेरे को नहीं लगता कि सभी ने किसी ने उतनी लाइब्रेरी देखी है। मेरे को बहुत ही लाइब्रेरी से प्रेम था, तिरवे सर को प्रेम था, और तिरवे सर का जो डेकोरेटर लाइन ड्राइंग था ना, वो उस वक्त वो तास्कर देउस्कर ये रहते थे ना, इंडियन डेकोरेटर नगरकर वगैरह चिमूलकर, उस वक्त उनके टीचर थे वो, उस स्टाइल का ही काम कर रहे थे, जैसे वॉश ड्राइंग बोलते हैं, वही पद्धति से वो काम कर, बहुत अच्छा काम है। मेरे पास एक पेंटिंग है, मैं दिखाऊंगा, दिखाऊंगा अभी, चाहे हाँ आपको देखना चाहिए, हाँ सर एक मिनट, हाँ दिखता है मनोज, हाँ सर थोड़ा वरुण पुढे करा, अजून पुढे वरुण पुढे करता, हाँ आता पुढे घ्या सर, राइट ला राइट लेफ्ट, हाँ राइट सर करेक्ट सर, एक सेकंड माझा मी व्हिडिओ माउंट म्यूट करतो, लाइन उसका रिदम और नेचर के पैटर्न्स, वाओ वो फिश थोड़ा वर्ती धरा सर, हाँ सर वाओ सर, याच गोष्टीला धरून माझा एक प्रश्न आहे की तुमच्या चित्रामध्ये जो इंडियननेस आहे हाँ तर तो कोणाकडून आला किंवा कसा आला, आणि वो जो इंडियननेस है आपके पेंटिंग में वो किनकी ओर से आया, किनको देख के आया, किनके पेंटिंग देख के आया, या फिर उस वो इंडियननेस के संस्कार आपके ऊपर कैसे हुए। साथ में दूसरा सवाल है कि वेस्टर्न आर्टिस्ट में कौन आपका अच्छा आर्टिस्ट, जो पसंदीदा आर्टिस्ट है। वो मेरे को मोने पसंद ज्यादा है, ओके मोने के जो लैंडस्केप्स है पोस्ट इंप्रेशनिज्म, वो मेरे को ज्यादा पसंद है। और इंडियन में वो केवी सर का आपने देखा है, आदिवासी है, बंगाल स्कूल है, बंगाल परिशंकर है, स्कूल, हाँ बहुत अच्छा काम किया हो अवनींद्रा टाइगर सर आपको ऐसा वगैरह। लगता नहीं है कि इंडियननेस हमारे पेंटिंग, हमारे इंडियन पेंटिंग में से निकलता जा रहा है और उसको लाने के लिए कुछ प्रयास करने चाहिए, अपने इजिप्शियन सिस्टम में कुछ बदलाव। बराबर है, वो जो क्या होता है हिस्ट्री में भी आप देखा, हिस्ट्री में जो हम पढ़ाते हैं वो वेस्टर्न हिस्ट्री ज्यादा पढ़ाते हैं, ज्यादा पढ़ाते हैं, राइट राइट, तो इंडियन हिस्ट्री ज्यादा पढ़ाना चाहिए। और इंडियन हिस्ट्री में जो जो आर्टिस्ट है उनकी जो पेंटिंग है वो उनको दिखाना चाहिए। और ये जो काम है ना उसको पेशेंस मांगता है, ऐसा नहीं होता, वो एक दिन में सर नहीं होता। हिस्ट्री हिस्ट्री में पढ़ाया जाता है, इंडियन हिस्ट्री वेस्टर्न हिस्ट्री उतना ही पढ़ाया जाता है, लेकिन प्रैक्टिकल हम सिर्फ वेस्टर्न हिस्ट्री करते हैं, प्रैक्टिकल के लिए इंडियन जो आर्ट है उसको हम प्रैक्टिकली यूज नहीं कर रहे हैं अपने करिकुलम में, ऐसे कुछ सब्जेक्ट्स नहीं है आगे चल के, क्या होता है मालूम है जैसे क्या बंगाल स्कूल में मनोज, उन्होंने किया था। क्या होता है अभी अभी जो एग्जीबिशंस वगैरह रहते हैं उसमें ज्यादा से ज्यादा पेंटिंग नवकला के रहते हैं, और ये कोई ये नहीं कर सकता, डिनाई नहीं कर सकता। और स्टूडेंट का ऐसा लगता है कि ऐसा करने से ही आपको प्राइज मिलेगा, यही चलता है बाजार में, ये जो है ना। और जो उसके श्रम करने की जो आदत रहती है वो कम रहती है, ऐसा नहीं होना होता है ना, इसी वास्ते वो इंडियन जो डेकोरेटिव पेंटिंग है ना वो पीछे हो गया। अभी अभी वो नहीं, बहुत साल से हो गए, जेजे स्कूल अपार्ट में थे वो नगरकर चिमूलकर वगैरह जो पढ़ाते थे उस वक्त का जो ये बात उसमें बाद में, और सभी चेंज हो गया ना सिलेबस। सर और अभी तो वेस्टर्न आप कुछ उसके ऊपर काम कर रहे हैं, तो ये बदलाव लाने के लिए कुछ होने वाला है या फिर कोई क्या करना चाहिए। देखो हाँ, अभी महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने एक समिति नियमी है, वो नियुक्त की है महाराष्ट्र की सांस्कृतिक पुनरावलोकन समिति, उसमें सिलेबस भी चेंज होने वाला है। और ऐसा हमने उनको बताया है कि एक फैकल्टी ऑफ आर्ट यूनिवर्सिटी होनी चाहिए, खाली आर्ट और दृश्य कला की, विजुअल आर्ट की यूनिवर्सिटी होनी चाहिए, और उसमें बाद में वो सिलेबस वगैरह तय होगा, वो सिलेबस की कमिटी अलग होगी। अगर मेरे को वो पसंद करेंगे लेंगे तो मैं ये कर सकता हूँ।
कमिटी ऐसा नहीं कर सकती कि ये कमिटी मेरे ले लो, समझ गया? अगर मेरे उन्होंने ले लिया कमिटी में तो मैं जरूर उसका प्रयत्न करूंगा। आप सजेस्ट कीजिए सर। ओके सर, मैं एक सवाल, थोड़ा अभी कॉन्ट्रोवर्शियल सवाल पूछूंगा, बहुत मीठी बातें हो रही है तो थोड़ा सा और तड़का लगाने के उद्देश्य से और थोड़ा सा ज्ञानवर्धक भी होगा। अभी आप इंस्टीट्यूशंस की बात कर रहे थे, मनोज ने आपसे पूछा कि क्या क्या बदलाव होने चाहिए और किस तरह से आपने जैसे कहा कि एक तरह से अलग अलग मंत्रालय की तरह, मतलब हमारे यहाँ जैसे कला संचालनालय कहलाता है सब कुछ, तो एक तरह से मिनिस्ट्री या कल्चरल मिनिस्ट्री के अंडर सब आना चाहिए। मगर हमारे यहाँ के, अभी मैं नाम नहीं लूंगा, कि एक सीनियर आर्टिस्ट है वो बोलते हैं कि कॉलेजेस ही नहीं होने चाहिए, सब बंद होना चाहिए। तो जरा इस चीज पे, आप एक टीचर, आप भी सीनियर, हम आपके साथ सीखे हैं तो हमें पता है महत्व एक तरह से, जो जिस तरह का आप सिखाते थे उस चीजों से ही हम यहाँ को बोल सकते हैं कि हम पोषित हुए हैं, आज आपके सामने आपका इंटरव्यू ले रहे हैं। तो आप उस पे क्या कहना चाहोगे जो ऐसा कहते हैं कि सारे कॉलेजेस बंद होने चाहिए? और मैं बताता हूँ अभी मैं मेरे को मालूम है वो कौन बोलता है ऐसा बोलता है, लेकिन मैं उनको बताना चाहता हूँ, अगर आर्ट स्कूल बंद होना चाहिए तो उस वक्त बंद है जिस वक्त आप स्टूडेंट थे। अभी आपको सभी मिल गया है, आपको नाम मिल गया है, आपकी पेंटिंग बेचती है, आपको लोग मानते हैं, तो आप अभी बोलते हैं आप पलसे करके वजह से आप उधर तक पहुंच गए हैं। और अगर आर्ट स्कूल नहीं होता, जीसस स्कूल ऑफ आर्ट नहीं होता, नाम लेके मैं बताता हूँ, तो आप इस वक्त कुछ भी नहीं थे। जब पेट भर जाता है ना, इसमें मैं एक पेट भर जाता है, आपका जो मुद्दा है उसको ही थोड़ा आगे बढ़ाता हूँ कि आप जैसे बोले कि अगर आपके वक्त में आर्ट इंस्टीट्यूट नहीं होते तो क्या होता, मैं ये बोल रहा हूँ कि वो टीचर भी रह चुके हैं तो फिर वो पगार कैसे दे? अगर इंस्टीट्यूशन ना होता तो शायद उनका एक सक्सेसफुल टीचर का करियर का क्या होता? जानने के लिए, उनकी विजडम जानने के लिए बैठे हैं, तो लेट अस स्टिक टू द टॉपिक। सविता मैडम, क्या है ना, कुछ चीजें है, देखिए हम, मैंने सवाल इसलिए पूछा, हम तो काफी जूनियर है, हम इस पे कुछ बात नहीं कर सकते। अगर एक सीनियर आर्टिस्ट इस तरह से बात कर रहे हैं तो हम हमारे गुरु से जो सीखे हैं, हमें महत्व पता है वो टीचिंग मेथड का और उन सारी चीजों का, तो हम उन्हीं से, मतलब बोलते हैं ना कि एक एक उसी लेवल के लोग अगर चीजें क्लियर करते हैं तो ज्यादा इम्पैक्ट रहता है। हम तो बात तो सही है, बट ये फोरम नहीं है क्योंकि वो टीचर है। नहीं, फोरम कोई कॉन्ट्रोवर्सी नहीं, मैंने ऐसी बात की कि एक टीचर को क्या लगेगा ऐसा सुनने के बाद कि इंस्टीट्यूशन बंद होने चाहिए, तो एक टीचर का भी उतना ही इम्पोर्टेंट है वैल्यू, वो जो कौन है या कोई ऐसा बोलता है उनकी अगर एक वैल्यू है, तो ये वैल्यू है कि एक टीचर जो कि महाराष्ट्र से बेस्ट टीचर का अवार्ड पाए हुए हैं, तो उनका हक है कि इंस्टीट्यूशन होने चाहिए और क्यों होने चाहिए इस पर बात करने का, इसलिए मैंने ये पूछा क्योंकि ये जरूरी। सर आप बात पूरी कर दीजिए। पूरी करिए। हाँ, क्या मैंने अभी क्या होता है मुझे मालूम है क्या, कि आप जब पेट भर जाता है ना आपका, आप कुछ भी स्टेटमेंट कर देते हैं। और मेरे को ऐसा लगता है कि अभी कुछ लोगों ने जो ऐसा स्टेटमेंट करते हैं या उनके फॉलोअर्स है, उनको ध्यान में रखना चाहिए कि अगर आर्ट स्कूल बंद हो गए तो स्टूडेंट जाएंगे कहाँ और कहाँ सीखेंगे मार्च में, समझ गया? तो खाली कुछ लोगों का ऐसे एक आदत है, कुछ तो ऐसा स्टेटमेंट करने का कि कुछ हलचल हो जाएगी, समझ गया? उनको थोड़ा सा अभी क्या होता है कि कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि अब मेरे को कुछ पूछता नहीं है, तो चलो ऐसा एक स्टेटमेंट दे दो जैसे पॉलिटिक्स करते है ना, कुछ ऐसा स्टेटमेंट देने का कि 8 दिन में उसमें वो सब टीवी में आ जाएगी, समझ गया? ऐसा कुछ होता है वैसे क्या अभी उसके करने का सकते ना कुछ, क्या करने का अभी ब्रीफ में मैं इतना अपने समझ पा रहा हूं, सीरियसली लेने जैसी चीज नहीं है बस। नहीं वो अभी किसी ने सीरियस लिया है क्या बोलो,
उन्होंने बोल दिया आर्ट स्कूल बंद हो गया क्या, समझ गया। ओके तो आई थिंक 45 मिनट का हमें टाइम स्पैन दिया था मैडम ने, तो सविता जी आप प्रोसीड कीजिए, स्टूडेंट्स के कुछ सवाल आप बोल रहे थे कि लेने हैं तो आप जरूर वो आप प्रोसीड कीजिए। बिफोर हम किसी और को पूछें सवाल, मैं मेरे पास एक सवाल है सर के लिए। मर्जगांव के सर आपको जैसे आपने कहा आपकी मतलब जो जैसे रहता है कि जो जिंदगी में काम अपने को बहुत प्रिय लगता है वो अपने को काम नहीं लगता है, वैसे ही आपकी जिंदगी टोटली आर्ट को दी हुई है, लेकिन फिर भी ऐसा कुछ होता होगा आपको कि आपको जो चैलेंज करे अपने आप को बेटर करने के लिए, वो आपको क्या चैलेंज करता है, वैसी केस कौन सी चीज है जो आपको खुद को चैलेंज करती है? क्या होता है जब मैं काम करता हूँ इससे बेटर काम कैसा होगा, और मेरे सामने ये सब मास्टर्स है ना, वो मेरे सामने रहते हैं, समझ गया, और ऐसा काम होना चाहिए। आर्ट ये क्या रहता है, एक हेरिटेज रहता है, और मेरे को ऐसा लगता है कि यूनिवर्सल हेरिटेज है आर्ट, वो मेरे हाथ से ऐसी कोई कलाकृति होनी चाहिए कि वो आर्ट हेरिटेज होना चाहिए, ऐसा मैं प्रयत्न करता हूँ, समझ गया। तो ऐसा मुझे लगता है कि कुछ अभी तक मेरे हाथ में जो है वो इससे अच्छा काम होना चाहिए, ये मेरी मन कामना है। सर एक सवाल जो छूट जाएगा, आप जो प्रदर्शित करते हैं, आप जो पेंटिंग करते हैं उसके बारे में एक आपका स्टेटमेंट है कि मेरे जो पेंटिंग्स है वो देखने के बाद जो लोग महसूस करे, या किस कारण से आप वो वाली पेंटिंग्स बनाते हैं जो आप ही बना रहे हैं? मैं पेंटिंग एग्जीबिशन के लिए नहीं बनाता, मेरे आनंद मिलता है जो पेंटिंग बनाते वक्त, और लोगों को भी पसंद होता है, ऐसे में पेंटिंग बनाता हूँ, समझ गया। मैं खाली एग्जीबिशन के लिए पेंटिंग नहीं बनाता, मेरे को कुछ आनंद मिलता है उसमें से। सर के शो में मैं गया था तब सर ने एक स्टेटमेंट दिया था, मैंने सुना था मेरे जहांगीर के शो में, कि सर आपने बोला था कि इतनी भाग दौड़ वाली जिंदगी है, और जब कोई पर्सन है जो अपने घर में आ जाए, अपने ऑफिस में चला जाए दौड़म भाग करके, तो फिर उसको एक मेंटली सुकून चित्रों से मिले, उनके चित्रों से मिले, जिससे वो कि मेंटली शांत हो जाए और अपने काम पे फोकस करे, इस तरीके का स्टेटमेंट थोड़ा सा आपने दिया था, उसका उल्लेख मैं करना चाहता हूँ। और मैं जो पेंटिंग जो गैलरी में लगाता हूँ, बहुत से लोग मुझे पूछते हैं कि आपकी पेंटिंग की प्राइसेस खूब कम है, समझ गया, बहुत से लोगों ने बताया कि आप इतने सीनियर आर्टिस्ट है और इसके दाम ऐसा क्यों रखते, कम क्यों रहते हैं। मैं को यही मेरा ये है कि मेरा काम सब लोगों के, ज्यादा से ज्यादा लोगों के घर में जाना चाहिए और उनको इस पेंटिंग देखकर सुकून मिलना चाहिए। इस वक्त मैं पेंटिंग की दाम बहुत ही कम रखता हूँ, मेरे स्टूडेंट मेरे से ज्यादा कीमत रखते हैं, प्राइजेस रखते हैं पेंटिंग के, लेकिन मैंने एक सोच रखा है कि मेरे ये जो आर्ट है ना वो परमेश्वर ने मेरे को दे दी है, और मेरा एक ऐसा कहना है कि जो मेरे पास है, जो मेरे को वो पेंटिंग बनाते वक्त सुकून मिल गया, वो सुकून मैं बांटना चाहता हूँ सब लोगों को, और ज्यादा से ज्यादा लोगों उनको मिलना चाहिए वो अनुभूति, आपके दर्शकों को भी मिले। हाँ ये भी इम्पोर्टेंट है ना, और मेरे पेंटिंग जो है ना मनोज, तो खाली सामान्य पब्लिक को पसंद पड़ती ऐसा नहीं है, वो जो पेंटिंग है वो आर्टिस्ट को भी पसंद पड़ती है, कॉमन पब्लिक को भी पसंद करती है, जो रास्ते के उनको भी पसंद पड़ती है, समझ गया, और बड़े बहुत बड़े आर्टिस्ट है वो भी समझते हैं कि ये कुछ इसमें कुछ दम है, ये होना। सर आयोजकों की तरफ से एक सवाल था कि जो प्रदर्शन अभी लगते हैं और जो कला मेलाएं लगती है, तो उसके उसके और देखने का आपका दृष्टिकोण क्या है, उसमें कुछ चाहिए या फिर ऐसा होना चाहिए, प्रदर्शन और कला मेलाएं?
मनोज, मैं टू बी फ्रैंक बताता हूँ, मैं ऐसे एग्जीबिशन को कला मेला में शामिल नहीं होता, समझ गया, क्योंकि मैं उनकी जो कैटलॉग देखता हूँ बाद में, वो कैटलॉग देखने के बाद मेरे को ऐसा लगता है कि अच्छा हो गया मेरा टाइम वेस्ट नहीं हो गया। टू बी फ्रैंक, ऐसे सभी एग्जीबिशन ऐसे होते हैं, ऐसे नहीं है, ज्यादा से ज्यादा ऐसे होते हैं। वही जानना चाहते हैं सर कि बदलाव क्या होना चाहिए। अभी क्या है, बदलाव एक तरफा नहीं होता, समझ गया, वो सब आर्टिस्ट मिलकर उसको बदलाव करने की जरूरत है। मेरे को एक अच्छा लगा है कि बॉम्बे सोसाइटी और आर्ट सोसाइटी ऑफ इंडिया, ये दोनों ही संस्था है ना, ये बहुत अच्छा काम कर रही है। मैं उनको सुझाव देना चाहता हूँ, जब आप जजिंग कमिटी को बुलाते हैं, उसमें कुछ पब्लिक कुछ लोगों को बुलाते हैं, आर्टिस्ट को बुलाते हैं, तो इसमें दो तरह के लोग होने चाहिए, जो नया कला के बारे में जानते हैं और जो इंडियन नेशनल में है लेकिन उसमें कुछ रियलिज्म की पेंटिंग्स है, उनको एक अलग प्राइज क्यों अलग जजिंग कमिटी का मेंबर हो तो अच्छा रहेगा, क्योंकि दोनों तरफ काम करने वाले लोगों को स्टूडेंट को एक उसका फायदा होगा। उसमें कुछ बात में क्या होता है, कुछ ऐसी पेंटिंग भी रहते हैं उनको निगलेक्ट हो जाती है। अगर मैं एब्स्ट्रैक्ट पेंटिंग को नहीं मानता तो रियलिज्म में ज्यादा मैं भर देता हूँ, उसमें कुछ ये है, और जो एब्स्ट्रैक्ट जानते हैं वो रियलिज्म में ज्यादा उनका इंटरेस्ट नहीं रहता, ऐसा नहीं होना चाहिए था। मैंने देखा अलग है अलग कि डोमिनेट करते हैं, कोई एक व्यक्ति रहता है जजिंग में जो बाकी जो चार रहते हैं उनको डोमिनेट करता है, तो उसके सामने कोई बोल नहीं सकता। अभी क्या वो अपनी जो ये है ना कम्युनिटी ऐसे ही है ना कि मेजोरिटी, अब पॉलिटिक्स में क्या होता है, मेजोरिटी रहते हैं, अपने वो जो संविधान है उसमें लिखा है जो मेजोरिटी है वो सही है। सर वही नहीं होता है जजिंग के टाइम, वही नहीं होता है, मेजोरिटी के हिसाब से चलता नहीं है, एक आदमी सारे लोगों को डोमिनेट करता है ना, वो बाकी जो लोग है ना उनको उनको विरोध करना चाहिए, करना चाहिए, समझ गए, करना ही चाहिए, वो होता नहीं है। अभी मैं बताता हूँ मेरा एक फ्रेंड है, नाम नहीं बताऊंगा और एग्जीबिशन का नाम भी नहीं बताऊंगा, ऐसा होता है सभी जगह होता है, ऐसा नहीं है, उनको जजिंग के लिए बुलाया था, उसके हाथ में लिस्ट दी गई, उनको बोल दिया कि ये प्राइज लेने का है, ये आर्टिस्ट को प्राइज देने का है, उस वक्त उन्होंने बोल दिया मेरे को किस लिए बुलाया है, फिर मैं ऐसा काम नहीं करूंगा, वो वहां से निकल पड़ा, निकल गए। बहुत बड़ा आर्टिस्ट है, नाम लेना नहीं रहा क्योंकि कॉन्ट्रोवर्सी हो जाएगी, समझ गया, ऐसा होना चाहिए, एक व्यक्ति ऐसा कर सकता है, समझ गया, तो ऐसा बाकी क्यों नहीं करते, उनको करना चाहिए ना, ये सही है ये गलत है, स्पष्ट बोलने की हिम्मत होनी चाहिए मन में, तब ये हो जाएगा, नहीं तो हो नहीं हो जाएगा। आने वाले चित्रकारों के लिए आपको कुछ सलाह देना है, ये एंड में सवाल आएगा लेकिन छूट जाएगा, इसके लिए मैं पूछ रहा हूँ। ओके, मैंने उसकी थोड़ी सी पॉइंट्स भी निकाल ली थी मनोज, मैं बताता हूँ कि अभी आने वाले स्टूडेंट्स हैं उनको क्या करना चाहिए। निसर्ग जब जाता है, निसर्ग में जब जाते हैं आप, तो निसर्ग को पहले उसकी अनुभूति ले लो, बाद में पेंटिंग करो, वो मैंने वो पॉइंट आ गया। मेरे को एक स्टूडेंट को बताना है कि जो आप पेंटिंग बनाते हैं उसमें कलर, फॉर्म, टेक्सचर, लाइन, यही एलिमेंट्स रहते हैं, समझ गया, तो उनको तोल मोल के उसमें डालना चाहिए। जैसा कि एक पौधा है, वो शेतकरी क्या करते हैं, फार्मर रहता है, उसको वो एक बीज रहता है, उसको बोता है, बाद में उसे पानी डालता है, उसमें खुद डालता है, वो बड़ा हो जाता है पौधा, और उसको
धूप का थोड़ा बचाता है, वो वायु रहता है उसको थोड़ा ज्यादा हो गया तो निकल जाएगा। तो ऐसा सब देखिए, जब वो शेतकरी ये जो फार्मर है वो बीज बोने के बाद उसको जो ट्रीज होता है, समझ गया, उसको जो फलता और फूलता है ना वो बहुत अच्छा होता है। उसमें खत ज्यादा हो गया तो भी वो जल जाएगा, पानी ज्यादा हो गया तो भी नहीं चलेगा, समझ गया, धूप ज्यादा रहेगी तो भी नहीं चलेगी। वो फार्मर को मालूम है कि इसके कितने परसेंट वो देना चाहिए। ऐसा ही आर्टिस्ट को होना चाहिए, स्टूडेंट को, उस पेंटिंग में मेरे को कलर ज्यादा हो गया तो भी नहीं चलेगा, लाइन ज्यादा हो गई तो भी नहीं चलेगी, समझ गया, टेक्सचर ज्यादा हो गया तो भी नहीं चलेगा। ये सब जो कॉन्फिडेंस है उसमें, जो एलिमेंट्स है, वो एक ऐसे तरह होना चाहिए कि सब मिलजुल के रहना चाहिए, समझ गया। मैं एक मुलाकात देखते था, वो उस वक्त जितेंद्र अभिषेक की थे, उनका स्टूडेंट एक स्टूडेंट गायिका थी अभिषेक बुआ की, उनका दूसरे वक्त अगले वक्त उनको एक प्रोग्राम था, ये दूसरा दिन कि वो जितेंद्र अभिषेक के पास गई है और बोले सर मैं कल क्या गाऊं, तो उन्होंने बता दिया ऐसा मत करो, वो महफिल वो जो रहती है वो सजनी चाहिए, ऐसा ही मैंने बताया। आप पेंटिंग कुछ भी करो, कैसा भी करो, लेकिन वो कलर और लाइन और टेक्सचर और फॉर्म की जो महफिल है वो मजा लेनी होनी चाहिए। सर और एक सवाल जो छूट जाएगा आपका हो गया है तो मनोज जी आई थिंक वील हैव टू स्टॉप, नहीं सिर्फ एक ही सवाल है जो आना बहुत जरूरी है सर, अमूर्तता के बारे में आपके विचार, चित्र में अमूर्तता के बारे में विचार। मैंने एक बताता हूं, मेरे को कोई भी पेंटिंग अमूर्त नहीं होता, सभी पेंटिंग कुछ लोग बोलते हैं अमूर्त पेंटिंग है, उसका कंटेंट रहता है ना वो एब्स्ट्रैक्ट रहता है, मतलब पेंटिंग वास्तविक रहता है, समझ गया। फॉर एग्जांपल अब देखो, अभी एक क्या उसके एक गुड़ है, उसको गुड़ कहते हैं, समझ गया, उसको आप देखिए तो थोड़ा क्या वो जो फॉर्म रहता है वो अमूर्त जैसा लगता है, समझ गया, वो फॉर्म रिलीज ये फॉर्म वास्तव में है, लेकिन उसका जो गुड़ का जो आत्मा जो का इसका उसको बोलते हैं उसको टेस्ट, हाँ वो अलग रहता है, वो आपको दिखता नहीं लेकिन वो रिस में रहता है, समझ गया। ऐसे ही पेंटिंग के बारे में है, समझ गया, कोई भी पेंटिंग एब्स्ट्रैक्ट नहीं होता, अमूर्त नहीं होता, पेंटिंग मूर्ति रहता है, उसका जो कंटेंट रहता है ना वो एब्स्ट्रैक्ट रहता है, जैसा कि मैंने बताया कि गुड़, समझ गया, यानी को नमक का वो नमक है, आपको दिखता है उसमें कुछ ऐसा परफेक्ट फॉर्म नहीं रहता, लेकिन उसके नमक की जो टेस्ट है ना वो अलग रहती है, उसको उसको वो बोलते हैं एब्स्ट्रैक्ट है, वो है लेकिन दिखता नहीं, ऐसा पेंटिंग में रहता है, जो है लेकिन दिखता नहीं, जो ऐसा है उसको आप। सर आपका म्यूट हो गया है, म्यूट हो गया है आपका माइक, म्यूट हो गया है। हाँ तो आपने बहुत अच्छा सर बताया कि अमूर्त मतलब चित्र में अमूर्त जैसी कोई चीज नहीं होती है, क्योंकि वो हमें दिखता है तो मूर्त है, कुछ भी हो, जरूरी नहीं है कि वो आकार पहचान वाले हो या ना पहचान वाले हैं। मगर जो एक दूसरी बात आपने कही कि चीजें महसूस करना, जिसे फीलिंग बोलते हैं, फील करना, फिर वो टेस्ट हो या कोई भाव भावनाएं हो, वो उस लेवल पे अमूर्त होते हैं। मतलब ये चीजें हैं जो आप महसूस कर सकते हैं, कोई भी चीज जो हम विजुअली आगे रखते हैं किसी के, तो वो कभी भी अमूर्त नहीं रह सकती, क्योंकि वो दिख सकती, तो महसूस करने तक ही अमूर्तता है, आगे वो सारी चीजें मूर्त जगत में आ जाती है। बहुत अच्छा सर, बहुत ही अच्छा। ओके सर, समय के बंधन के कारण आई थिंक हमें आगे बढ़ना चाहिए, तो थैंक यू सो मच। एंड आगे बढ़ने से पहले मैं एक खाली ओ प्रदेशिक आर्ट गैलरी, मनोज सकड़े, प्रमोद कुर्डेकर, आप सभी और दर्शकों को मेरा
प्रणाम, धन्यवाद सर, हो गए, ओके। धन्यवाद सर। तो आगे बढ़ने से पहले मैं हमारी गैलरिस्ट सरिता हीरा मैम को आभार व्यक्त करने के लिए निमंत्रित करना चाहती हूँ। सरिता मैम, ओके, थैंक यू। सब सबका आभार। मेनली मजगांवकर सर, आप आए, ऐसे लग रहा है आप हमारी गैलरी में आ गए। ये वर्चुअल जो डिजिटल मीडियम है हमारा, वो हमको दूर दूर तक कनेक्ट करने में मदद करता है। एक दिन आप हमारे यहाँ जरूर आएंगे, इसकी आशा है। और आपने जिस तरह रविंद्र मिस्त्री जी का जिक्र किया है, हमारी गैलरी अभी 29 years, 29 साल हुए हैं। और हमारी गैलरी का जो प्रारंभ हुआ, जो इनॉग्यूरेशन हुआ, वो रविंद्र मिस्त्री जी के हाथ हुआ था, क्योंकि वो मेरे हस्बैंड के बहुत अच्छे दोस्त थे, तो उन्होंने आके और हमारा इनॉग्यूरल किया था गैलरी का। तो उनके मतलब स्टूडेंट होते हुए आपसे आज मुलाकात हुई, ये बहुत अच्छा लगा हम तो। आपकी इतने मतलब आपकी जानकारी जो है, आपका नॉलेज जो है, उसका हमको बहुत ही कम दो तीन ये झलक मिली आज, लेकिन उसके लिए भी हम बहुत आभारी हैं। टाइम कम है आपके साथ, तो पूरे दिन बिताने के लिए भी मतलब इट विल नॉट बी सफिशिएंट। सॉरी मेरी हिंदी अच्छी नहीं है, लेकिन नहीं नहीं आपकी आपका हिंदी नहीं, आपकी हिंदी अच्छी है, मेरी इतनी अच्छी नहीं है। तो आपका बहुत बहुत आभार है। आपने ये कोशिश भी की कि आपने हिंदी में बात की और मराठी में नहीं बात की, उसके लिए भी आपका बहुत आभार है। आपके जो टैलेंटेड दो ये यहाँ पे स्टूडेंट्स हैं, उन्होंने आज का कॉन्वर्जेशन बहुत अच्छा किया। हमारी गैलरी छोटी है और हम अभी एक्चुअली रेनोवेट कर रहे हैं और इसको हमने थोड़ा बड़ा किया है। छोटी सी गैलरी है लेकिन उसको भी बड़ा किया है, इन द सेंस कि 28 रनिंग फीट का हमारा स्पेस था, उसको हमने 10 फीट से बढ़ा के 38 रनिंग फीट का स्पेस बनाया है, जहाँ 16 से 20 पेंटिंग तो आराम से कोई भी लगा सकता है। आपको इनवाइट देते हैं कि किसी को अगर आर्टिस्ट को शो करना है, प्लीज आइए। कोई क्यूरेटर को अगर करना है, हम क्यूरेटर के लिए भी खोल रहे हैं इस बार गैलरी, कि अब से हम क्यूरेटर्स को देंगे कि वो आके और अपनी जो कला है, उनकी क्यूरेशन की जो अलग ही कला है, उसको दर्शाए, दूसरों को दिखाए वहां पे, और इस लाइनेज को बढ़ाए। क्योंकि हमारा जो मूल मंत्र था ये गैलरी को शुरू करने में, कि हम एक प्लेटफॉर्म की तरह इस गैलरी को चलाते हैं, जहां लोग आए, इस थोड़ा सा भी अगर उनको मतलब कुछ पेंटिंग्स दिखा सकते हैं, या थोड़ा बहुत वो अपना टैलेंट वहां पे दर्शा सकते हैं, तो वो भी अच्छा है, क्योंकि वहां से वो प्लेटफॉर्म की तरह उनको यूज करके हमारे गैलरी को और आगे बढ़ सकते हैं। यही हमारी इच्छा रही है, और काफी लोगों ने बहुत आगे जाके बहुत अच्छा काम किया है, ये हमको एक सेटिस्फेक्शन मिलता है। तो अभी हमारी गैलरी ओपन है आप लोगों के लिए, क्यूरेटर्स के लिए भी, और ऐसे भी आर्टिस्ट के लिए जिनके पास कुछ ऐसा नॉलेज है जो वो किसी और के साथ में शेयर कर सके, तो हमारी स्पेस वहां सबके लिए ओपन रहेगी। हमको कांटेक्ट करिए और वी कैन टेक इट फॉरवर्ड। आज की इवनिंग ये हमारे पूरे महीने भर का जो हमने प्रोग्राम किया था, 25th एनिवर्सरी, अपना विद्यार्थी विशेष की 25th एनिवर्सरी को सेलिब्रेट करने के लिए, उसका ये आज आखिरी प्रोग्राम है। और हमने ये आखिर में इसलिए ही मजगांवकर सर का ये रखा था लास्ट इसमें, क्योंकि हमें मालूम था कि जो स्टूडेंट्स यहाँ से निकलेंगे, अभी शो खत्म हो रहा है 2-3 दिनों में, तो सर के जो विजडम है, वो पर्ल्स ऑफ विजडम लेके वो एग्जिट करेंगे, तो उनके लिए अच्छा होगा। सॉरी, तो आप सबका बहुत बहुत आभार। और इस एंटायर मंथ में, ये पूरे महीने में हमारे साथ जो जो लोग जुड़े, उनका भी बहुत बहुत आभार। थैंक यू, थैंक यू।